सब्सक्राइब कीजिए देसी इंडियन फूड को एंड प्रेस द बेल आइकॉन। हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे ब्रेड रसगुल्ला। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 5 ब्रेड, 4 चम्मच दूध, आधा कटोरी शक्कर, 6-7 इलायची और 1 ग्लास पानी। अभी हम इसका जो ब्राउन पार्ट है उससे निकाल लेते हैं। अभी हम जितना भी ब्रेड का ये जो बचा हुआ है सबका ये ब्राउन पार्ट निकाल लेते हैं। ये आप देख सकते हैं कि हमने जो ब्राउन पार्ट है वो निकाल लिया है, तो अभी हम इसे तोड़कर मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि हमने ब्रेड का जो है वो पाउडर बना लिया है, तो अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसका जो है एक सॉफ्ट डॉ बना लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमने इसे गूंथ गूंथ कर तैयार कर लिया है, तो अभी हम चाशनी बना लेते हैं। बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक पैन लिया है और यहाँ पे एक कटोरी शक्कर ऐड करेंगे और 1 ग्लास पानी डालेंगे। इसे हम 10 मिनट के लिए रख देंगे। जब तक हमारा चाशनी बन रहा है तब तक हम इलायची कूट कर तैयार कर लेते हैं, इलायची पाउडर बना लेते हैं। और इसे हम चाशनी में डाल देंगे। चाशनी में डालने से क्या होता है कि जो इलायची की खुशबू है वो 2 गुना बढ़ जाती है। जब तक हमारा चाशनी बन रहा है तब तक हम रसगुल्ले के लिए छोटे छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं।
आप देख सकते हैं कि सारे बॉल्स मैंने बना लिए हैं। चाशनी को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारा जो चाशनी है वो चिपक रहा है, तो समझ लो हमारा जो चाशनी है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसमें छोटे छोटे बॉल्स जो है वो डाल देते हैं। और इसे 5-6 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे ताकि जो हमारा चाशनी है वो गुलाब जल में अच्छी तरह से सोक कर ले। छह मिनट हो चुके हैं तो अभी हम इसमें 4 चम्मच दूध डाल देंगे। और इसे आधे 1 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो हमारी चाशनी है वो गुलाब जामुन में अच्छी तरह से सोक कर ले रसगुल्ले। इसे 1 घंटे के लिए चाशनी में डुबोकर छोड़ देंगे ताकि हमारा जो रसगुल्ला है वो अच्छी तरह से चाशनी को सोक कर ले। 1 घंटा हो चुका है और अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारी जो चाशनी है वो अच्छी तरह से रसगुल्ले में अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। कि हमारा जो रसगुल्ला है वो बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।